एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। सबसे पहले तो मैं आप लोगों को बता दूं ये थैली क्यों है। ये थैली में असल में माँ के लिए खाना लेके जा रहा हूँ, क्योंकि नाइट ड्यूटी माँ ने किया था, तो मैं मेडिकल में खाना लेके जा रहा हूँ। मैं टाइम 12 बजने वाला है, शॉप वगैरह वगैरह बंद हो जाएगा थोड़ी देर बाद। ओके, यहाँ से लेना है राइट टर्न। ये रोड है माजुली जाने के लिए। माजुली जाने के लिए इसी रोड से जाना पड़ता है, और हम माजुली नहीं जा रहे हैं हम जा रहे हैं मेडिकल, जो हमारे एरिया का सरकारी अस्पताल है, तो वहीं पे जा रहे हैं। उसके बाद दोस्त का आधार कार्ड बनवाना है। वो गांव किसी गांव के अंदर बन रहा है आधार कार्ड। भाई थोड़ा साइड देगा। आई होप तो ठीक पहुँच नहीं आ रहा है, क्योंकि इसका माइक का थोड़ा मैं दूसरे जगह पे शिफ्ट करके लगाया हूँ, तो अगर नहीं आएगा तो मस्त होगा। और क्या, बाकी सब बढ़िया। तो यहाँ से लेना है अपन का लेफ़्ट टर्न। ओके, माँ रास्ते पे ही मिल गया, तो इसीलिए रास्ते में ही दे दिया मैं खाना। और अभी जिम जा रहा हूँ मैं मोहिंद्रो को पिकअप करने के लिए। क्या यार, रास्ते की हालत देखो यार। ये हमारा हीरो डीलर हमारे एरिया का, हमारा नहीं है हमारे एरिया का है। तो जिम पहुंच चुके हैं हम अभी। ओके, पूरा गाना वाना लगा के, कॉपीराइट ना आ जाए यार। कौन पवित्र कौन? अच्छा, ओ नाइस। जिम का काम हो चुका है ख़त्म। अभी वो साइकिल लेके आया था, तो उसको सीधा उसके घर के आगे ही मिलूँगा। अच्छा, इधर ही है। गाइस, कुछ भी नहीं हुआ, ना आधार कार्ड का काम हुआ, ना मेरे को पार्सल मिला। मतलब मेरा एक फ्लिपकार्ट का पार्सल था, वो उसको लाने के लिए था, लेकिन वो ऑलरेडी घर पे डिलीवर करके आ गया बोल रहे हैं। तो चलो, अब कोई नहीं, बंद भी होने वाला है। अभी टाइम आप लोगों का हो चुका है 12:37। तो सीधा घर में ही जाते हैं और इसका ऑडियो आउटपुट देखते हैं कैसा आया है। थोड़ा भगाएंगे, 50+ में ही रहेंगे, ताकि इसका मुझे अच्छे से पता चल जाए कि क्वालिटी कैसा आ रहा है। ओके, हेलमेट का कटक कटक करके साउंड आएगा, क्योंकि मेरा वाइजर टूटा हुआ है और लगा रहा हूँ, जब खोल रहा हूँ तब साउंड आ रहा है। तो प्लीज़ उसको डोंट माइंड। फिर धूप दे रहा है यार, क्या होगा क्या होगा रियली। मामा लोग हर रोज़ बैठे रहते हैं, 24 घंटा इधर बैठे हुए होते हैं। ओके, कोई नहीं रुकेगा। रोक देता तो अच्छा था। डॉक्यूमेंट तो प्रॉपर है मेरे पास, लेकिन एक वीडियो बन जाता है यार, और क्या। ओके, घर पहुंच गए हैं, तो दूसरे ब्लॉग में मिलते हैं आप लोगों से। अनबॉक्सिंग से पहले इसको एक बार वीडियो बना लेना ज़रूरी है। ओके,
मेरे नाम पे ही है, देख लो। होप सो कि वही आए। अच्छा, बिल लिए है 1099। ओके, एयरफोन ही है, यूज्ड ना हो यार। ओके, सील्ड पैक है, इसको ब्रेक करते हैं। चलो, मस्त। ओह सॉरी, ये इसका गारंटी वारंटी कार्ड, ये एयरफोन में लगाने के लिए, और ये बी टाइप यूएसबी केबल, और ये है एयरफोन अपन का। मस्त है। ओके, कुछ ज़्यादा बड़ा नहीं लग रहा है यार एयरफोन। अच्छा है, मस्त है।